बर्तमान बड़ खबर जहाँकि पानीपाग को नहीं नुआ अपडेट। तेज राज्य को मारी आसुची भयंकर बात्या। ओडिशा बात्या जारी है हाई अलर्ट। बसिला जरूरी बैठक। ओडिशा विपद बढ़िला जारी है सतर्क सूचना। बात्या प्रस्तुति बैठक सतर्क रहने निर्देश देले मुख्य शासन सचिव। आज यही सब जिले में भयंकर वज्रपात वर्षा। कालिठू बढ़ पुणी वर्षार परिमाण 12-13 को सावधान। एसबू जिले में प्रबल वज्रपात सह भीषण वर्षा नहीं सतर्क सूचना। 23 रे तांडव रचिब भयंकर बात्या। हेलो फ्रेंड्स, मु शक्ति आपन देखुछंती नरसिम्हा क्रिएशंस पेज। तेबे आकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज वीडियो रे आपन माने जानि परिबे। तेबे आपन माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। ता पूर्वरु वीडियो गोटे लाइक करिया सहित अलगा सांग साथी मानकु वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपन माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे ओडिसा रे साधारणतः अक्टोबर नवेम्बर मासरे बात्या होइथाय। एपरिक चलित वर्ष मासे लघुचाप जो वर्षा पवन घड़घड़ी लगी रही। तेणु आगामी दिन में बात्या प्रस्तुत रहा मुख्य शासन सचिव सबु विभाग अधिकारी को निर्देश देते। तेबे मौसुमीर शेष पर्यायर ओडिशा रे अनेक समय साधारणतः बात्या आसुथार देखा जाउछे। आउ सेपटे दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु सक्रिय रही। बंगोपसागर में सृष्टि होता घूर्णिबलय प्रभाव में उपकूल और दक्षिण ओडिशा रे वर्षा लगी रही। एसबू भितर आसंता 23 तारिख बेलू एक बात्या हबार संभावना नहीं अमेरिका पानीपाग विभाग ट्रॉपिकल टिड बिट सूचना देइछे। तेबे अंडमान पूर्व उपकूल में हेबाकुथिबा लघुचाप घनीभूत होई बात्या रूप नेबार संभावना थिबा बेले यह उत्तर आंध्र प्रदेश किंबा दक्षिण ओडिशा को मुहाइबार संभावना रही। तेबे अमेरिकार ट्रॉपिकल टिड बिटस वेबसाइट जीएफएस मॉडल एपरी एक चित्र प्रदान करी पूर्वानुमान करिछि जे अक्टोबर 21 तारिख में अंडमान पूर्व उपकूल में एक लघुचाप सृष्टि हेबो। यह घनीभूत होई उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिबो। समुद्र उपरे यह 3 दिन रहिबा परे अधिक बल गोटाई बेस शक्तिशाली हेबार संभावना थिबा एही पानीपाग संस्था सूचना देइछि। तेबे 21 तारिख में लघुचाप सृष्टि हेबा बेलकु केंद्र स्तर रे वायुर चाप 1003 मिलीबा रही। तेबे 23 किंबा 24 तारिख बेलू यह 987 मिलीबा को खसी आसीथिबो। वायुर चाप एभली स्तर को खसवा बात्या आशंका को अधिक दृढ़ीभूत करुचे। एही विभागर सूचना अनुसार एही लघुचापर गतिपथ उत्तर पश्चिम दिग को रहुचे। तेबे अंडमान पूर्व उपकूल उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी यह उत्तर आंध्र प्रदेश रे माड़ हेबार संभावना रही। किंतु गतिपथ रे सामान्य परिवर्तन हेले यह ओडिशा रे माड़ करिवो। एबे समुद्र जलपतन तापमात्रा 29 रु 30 डिग्री थिबा बेले बात्या सृष्टि एभली पाग बेस अनुकूल रहिबो बोली कहा जाउछे। आ एपटे राज्य में लागि रहिबो वर्षा और वज्रपात। दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर एवं तत्सलग्न उत्तर श्रीलंका उपकूल उपरे घूर्णिबलय रही। प्रभाव में राज्य में आसंता 17 तारिख जाए वज्रपात और भीषण वर्षा घड़घड़ी लगी रही बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे 11 तारिख वज्रपात और घड़घड़ी प्रबल वर्षा नहीं बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, पुरी, खोर्धा, नयगढ़, गंजाम, गजपति, कोरापुट, मालकानगिरी, रायगड़ा, कंधमाल, बौद्ध, अनुगुल, ढेंकानाल, केन्दुझर और मयूरभंज जिला को येलो वार्निंग जारी कर जाइछे। सेपरि 12 तारिख दिन पई मध्य वज्रपात घड़घड़ी प्रबल वर्षा नहीं कलाहांडी, कंधमाल, गजपति, गंजाम, बलांगीर, नुआपड़ा, बरगढ़, सोनपुर, बौद्ध, झारसुगुड़ा, संबलपुर, सुंदरगढ़, देवगढ़, अनुगुल, केन्दुझर और मयूरभंज जिला को येलो वार्निंग जारी कर जाइछे। आउपटे खोर्धा और पुरी जिला को भीषण वज्रपात प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कर जाइछे। तबे एथला बर्तमान बड़ खबर जहाँकि पानीपाग को नहीं आग को नुआ अपडेट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे। से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।